अस्सलाम वालेकुम। आओ जी तुहानू एक आवाज़ नवा बाइक है लेकिन इंजन आवाज़ करता है। ये जी आवाज़ कर रहा है वास्ते सैट टापा खोलना क्लच वाला तो तुहानू विखाने कि चीज़ की आवाज़ करती है। ये बिल्कुल छोटा जहा काम होंदा है, मिस्त्री समझने बड़ा वड्डी आवाज़ है। आवाम अक्सर परेशान हो जाती है वह किस चीज़ की आवाज़ दे रहा है मोटरसाइकिल। मज़ीद हम दुआ दसते हैं खोल के कि चीज़ की आवाज़ कर रही है। खोलना शुरू हो गए हैं असी। इस तरह से खोल लेना केक नू खोलने के बाद चाबी की मदद न ला के टापा खोलना है। 8 नंबर डी ले लेनी है। लैके टापे के सारे काबले खोल लेने। सारे काबले खोलने तो बाद से टापा लाने आया। लो जी टापा खोल गया। हम दोनों फॉल्ट दिखाने कि ये छोटा जहा बिल्कुल फॉल्ट, इतना लंबा नहीं है। ਇਹਦਾ बैरिंग है। बुश पहले कट लेंगे, बुश कटने तो बाद हम बैरिंग कट दें। लो जी बैरिंग बाहर आ गया। सिर्फ इन्ना छोटा जहा फॉल्ट है, ये बैरिंग खराब है, आवाज़ देंदा है। इस तो इंजन ज़्यादा आवाज़ इतनी कर रहा सी, पता नहीं की फॉल्ट है आवाम नू आई। बहरहाल सिर्फ यदा बैरिंग का मसला। बैरिंग अच्छी कोकला इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि इंजन में बार बार नहीं खुलता। सैट टापा करोन दुकान 10 बैरिंग इस्तेमाल कर रहे हैं। 6000 इस बैरिंग का नंबर होंदा है। बैरिंग की सील जी होंगी है ना, ये लानी होंगी है क्योंकि सील लाजमी लानी चाहिए है। ये एल जाता है तो बैरिंग ठीक रहता है। अगर ये सील रहे तो फिर एल बिच नहीं बैरिंग च जाता तो फिर ये जल्दी आवाज़ देता है। इस वजह तो यदा सील दोवे ला लेनी दोवें साइड की इस तरीके ना। लो जी सीलां लै गए ने, हुण असीं फिट करते हैं बैरिंग में। बैरिंग साडा फिट हो गया। इस तो पीछे असीं बुश ला लेने। बुश लाने तो बाद असीं टापे का जैन लाने। टापे का जैन ला के असीं फिर टापा इहदा नाल ला देने। जिस तरह खोलिया है टापा फिट हो गया। असीं जिहड़े काबले दे खोले ने उस सेम तरीके नाल काबले असीं वापस ला देने जिस तरह खोले ने सा। काबले टाइट हो रहे हैं। काबले टाइट करने तो बाद असीं ब्रेक पैडल का स्प्रिंग चाड़ देंगे।
स्प्रिंग चाढ़ने तो बाद असी दी किक दी सील नवी लाने क्योंकि पहलों लीक से। लो जी हम किक लाने केक का काबला ला देने असी। किक टाइट हो गए हम अस इंजन आयल दे विच पाने। कोशिश किया करो भाई इंजन आयल जोड़ा सिर्फ जैनवन इस्तेमाल होवे। 2 नंबर आयल जोड़ा होंदा ना वो ज़्यादा जल्दी इंजन ख़त्म कर देंदा है। तो जैनवन आयल जोड़ा इस्तेमाल करते रहिए तो इंजन का फॉल्ट नहीं बनता। मेन फंक्शन होंदा इंजन आयल का। इंजन आयल 1 नंबर इस्तेमाल करना चाहिए, जैनवन इस्तेमाल करना चाहिए। जो इंजन आयल पै गया बस इतना फॉल्ट है छोटा जहा है। तुम आप भी आसानी ना कर सकते हो, इतना मुश्किल काम नहीं। सिर्फ एक बैरिंग ही चेंज करना है तो बिल्कुल बेवाज मोटरसाइकिल हो जाएगा थोड़ा। मोटरसाइकिल ओके हो गया।